ये मस्ती कर रहे हैं और ये अम्मा जो है मिट्ठुओं के बैठने के लिए बना रही है। अगर कोई अपने घर में ये कैसे बनाया जाता है आप सीख लीजिए, आप सभी लोग। बहुत इजी है। कैसे बनाते हैं? बहुत इजी है, ऐसे इसको फोल्ड कर लो करके, फिर बाद में इसकी कटिंग कर लो। सबसे इजी न्यूज़पेपर फोल्ड कर लो, फोल्ड करने के बाद इसके छोटे छोटे ऐसे पीसेस काट लो। ठीक है। इसकी माँ कहाँ पे है? इनकी मम्मा होगी यहाँ कहीं, ये बैठी आपके शोल्डर पे।